हे गाइस, गुड मॉर्निंग, वेलकम बैक टू माय न्यू व्लॉग। कैसे हो आप सब। तो टाइम हो गया है 8:15। यहाँ पे बन रही है हमारी चाय। चिड्डू उठ चुका है, रिद्धू भी उठ चुकी है ना चिड्डू बाबू। तो बस अभी इसको पूरा वो नाक वाक साफ किया, क्योंकि रात को मैंने इसको नसल ड्रॉप वगैरह जो डाले थे उसकी वजह से पूरा नाक में से येलो येलो पूरा बलगम इसका निकला अभी। तो वही अच्छे से इसका मैंने नाक साफ किया। ये वाला जो नसल ड्रॉप में डालती हूँ ये अलग वाला आता है, वो रिद्धि के टाइम पे भी मिला हुआ था। तो रिद्धि को भी जब भी कफ वगैरह होता था तो बहुत ज़्यादा इफेक्टिव होता था, सुबह में पूरा बलगम छींक के मारे बाहर आ जाता था। तो सेम इसमें भी वही हुआ। तो चलो बस अभी चाय वाय पीते हैं, नाश्ता वगैरह देखूँ। आज संडे है तो शायद बाहर से लेकर आए या देखते हैं क्या बनाना है। चलो आज मैं और रिद्धि जा रहे हैं नाश्ता लेने। चलो नाश्ता लेकर आए, दाल पूरी लेने। दीदी हाँ चलो। गर्मा गर्म पूरी दाल नाश्ता आ गया। A few moments later. सो गाइस टाइम हो गया 10:30। मेरा शावर वगैरह हो गया। बस अभी सिद्धार्थ को हाथ मुंह धुला के उसको कपड़े वगैरह चेंज करती हूँ, बाद में दवाई वगैरह दूँ। अभी इसने दूध बिस्किट वगैरह खाया है। रिद्धि तो बैठी है फिलहाल मामा के यहाँ पर। मेरा काम हो गया ख़त्म घर का। इसके पापा भी गए ऑफिस, क्योंकि आज पहली तारीख है तो जाना ज़रूरी था, कुछ काम था, इसीलिए आ जाएंगे 2 घंटे में। तो बस काम तो आज जल्दी ख़त्म हो गया, क्योंकि कुछ भी खाना वगैरह नाश्ता वगैरह कुछ नहीं बनाया। नाश्ता तो वही दाल पूरी वगैरह मैं लेके आई, और खाना दोपहर का दोपहर में देखेंगे। अभी फ़िलहाल कुछ नहीं। और अभी मस्त तीखी वाली थोड़ी सी धूप निकली है, और इसको थोड़ा बाहर लेके जाती हूँ। उधर वॉकर में बैठा हूँ, बैठे तो इसकी यही चिक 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 चालू पड़ी है बस। क्या हुआ बाबू? इसको अंदर से थोड़ा सा ठीक नहीं है, इसीलिए ये थोड़ा सा ऐसे कर रहा है। तो बस मशीन लगाऊंगी कपड़ों की, थोड़ा सा बाहर से भी साफ़ सफाई करनी है छत की, तो वो करके इसको थोड़ी देर बाहर बैठाती हूँ धूप में। हाँ चलो धूप में बैठने हैं। चलो चलो रिद्धि भी आ गई, इसको भी घोड़ा दे दिया, इसको भी वॉकर दे दी। बस घूमता फिरता रहेगा। इतनी ज़्यादा तीखी धूप नहीं है इसलिए इसको बाहर ही रखा है, वरना उस तरफ अंदर कर देती थोड़ा, लेकिन इतनी ज़्यादा है नहीं तीखी धूप। तभी दोनों भाई बहन इधर बैठ के खेलेंगे। तो मैं तब तक थोड़ी सी यहाँ की साफ़ सफाई कर लूँ। धोऊंगी तो नहीं पानी से, क्योंकि ज़्यादा पानी डालती तो फिर वही मिट्टी मिट्टी हो जाती है। तितली आई। तो बस यहाँ से झाड़ू ही लगा देती हूँ पूरे में। चलो रिद्धि वावा हो गई, रिद्धि का शावर हो गया। अभी ये भैया को इधर सुला रही है, तो मैं इसके लिए कुछ बना कर आऊँ। तो बस रिद्धि को तो शावर वगैरह दे दिया। ये मैडम अभी खिलौने लेके बैठ गई है। सिद्धार्थ भी सो गया, उसको दवाई भी दे दी, हाथ में धुला के फ्रेश भी कर दिया है। तो बस अभी मैडम के लिए मैं बेसन का चिल्ला और दही बनाती हूँ, तो वो इसको खिलाऊँ, फिर देखती हूँ हमारा खाना क्या करना है। ये कौन खाएगा दही चिल्ला? नहीं, चिड्डू खाएगा। चिड्डू खाएगा, रिद्धू नहीं खाएगी। रिद्धू खाएगी? हाँ सुसु आई है। हाँ 1 hour later. atau dusu सो गाइस टाइम हो गया है 12:30। ये भी आ गए ऑफिस से और दोनों बच्चे बैठे हैं। सिद्धार्थ को आधे घंटे की नींद थी, बस हो गई। और रिद्धि ने भी चिल्ला तो खाया नहीं, बस थोड़ा सा 2 बाइट जितना खाया मैडम ने। तो बस अभी वो रेड वाला केक लेकर आए, मैडम वो खा रही है। और मैंने इनसे मंगवाए थे ये डागरवेल के पान के पत्ते, ये 4 पीस लेकर आए हैं। 2-2 का काम होगा इसमें। 4-5 लोगों ने सजेस्ट किया था कि कफ के दौरान अगर ये लगाते हैं तवे पर थोड़ा सा सेक के और उसके ऊपर थोड़ी बाम लगा के, तो सोते समय बच्चे को एक आगे छाती पे और एक बैक साइड पे रखना है, तो उससे भी आराम आएगा। तो अभी ये वाला नुस्खा भी अपना कर देखते हैं कितना वर्क करता है और क्या करता है। तो वो तो आंटी ने बोला एक बार तो मंगवा ले, फिर मैं समझा दूँगी कब और कैसे क्या करना है। तो अभी ये 4 पीस लेकर आए हैं, तो अभी देखते हैं कब लगाना है, क्या करना है।
तो एक और चीज़ मैंने आज की है, जो दवाई बार बार ये निकाल दे रहा था 2 दिनों से, तो लास्ट टाइम एक बार डॉक्टर ने बोला था कि अगर दवाई बार बार निकाल दे तो आप उसमें हनी मिक्स करके दवाई में दे सकते हो। तो फिर आज मैंने वही अपनाया। मैं पहले दवाई दे दी और थोड़ा सा हनी वाला पानी मिक्स किया, थोड़ी सी 1 चम्मच हनी में 2-3 बूंदे मैंने पानी की मिक्स करके वो भी ऊपर से दे दी। तो फिर दवाई उसने अच्छे से पी, दवाई निकाली नहीं, तो एक वो भी नुस्खा काम कर गया। और अभी भगवान करे ये भी नुस्खा काम कर जाए तो इसकी जो पूरी कफ जो है वो जड़ से ख़त्म हो जाए। तो अभी तो भाई साहब की नींद हो गई, तो अभी तो कुछ नहीं होगा। जब भी सोएगा करेगा वो मैं आंटी से पूछ लूँगी कभी लगाना है। अभी दोपहर में सोए तब भी, या रात को लगाना है, क्या करना है और कौन सी साइड पे बाम लगाना है, कौन सा साइड सेकना है, वो भी मुझे कुछ आइडिया नहीं है। तो वो भी मैं पूछ के फिर मैं आगे आपको बता दी हूँ। सिद्धू क्या अभी चप्पल को पकड़ेगा। सिद्धू किधर जा रहा है रे बाबा, किधर जा रहा है? ट्रेन नहीं है रे बाबा, ट्रेन को देखने जा रहा है। ट्रेन नहीं है बाबू। सिद्धार्थ चलिए अभी इस पप्पू को लेके जा रही हूँ सामने आंटी के पास। ये पान के पत्ते लेके जा रही हूँ और ये बेबी रब वाला वेस्ट मैं लेके जा रही हूँ। अभी पता नहीं कौन सा लगाना है, ये लगाना है कि वो बड़ो वाला, पता नहीं। अभी ये वाला तो मैं लेके जा रही हूँ यहाँ से। A few moments later. सो गाइस टाइम हो गया है 4:30, दोनों बच्चे उठ चुके हैं और अभी यहाँ पे रखी है मैंने चाय बनने के लिए। और दोपहर में आंटी से पूछ कर आई थी तो आंटी ने बताया, बोले एक साइड ये वाला साइड है ना सेकना है और ये वाले साइड पे बाम लगा देना है। अगर बाम नहीं लगाना हो तो दूसरी चीज़ भी हो सकती है, तेल और हल्दी भी लगा सकते हैं थोड़ा सा मेल्ट करके, तो वो भी लगा के फिर ऐसे चिपका सकते हैं, नहीं तो बाम लगा भी सकते हैं। तो मैं तो बाम ही लगाऊंगी और ऐसे लगा के दोनों साइड पे एक एक पत्ता रख के और फिर है ना एक दुपट्टा ऊपर से पूरा कवर कर देना, मतलब 1 या 2 सर्कल पूरा दुपट्टे के घुमा देना है। गांठ नहीं लगानी है कोई भी साइड पे, लेकिन हल्का सा कवर कर देना है ताकि ये हिले नहीं यहाँ से। तो बस ऐसा कुछ बोला है करने का। अभी और वो बोला कि रात को ही करना है, दोपहर में बच्चा अच्छे से नींद करेगा नहीं, 1-2 घंटे में कुछ फ़ायदा नहीं होगा। पूरी रात जब सोए तभी, पूरी रात भी तो क्या 4-5 घंटे तो कंटिन्यू अच्छे से सोएगा तो उसमें ज़्यादा अच्छे से काम करेगा। मतलब कि इन शॉर्ट रात को ही लगाना है, अभी दोपहर में नहीं लगाना था, इसलिए मैंने दोपहर में ऐसे ही सुला दिया उसको लाके। और बस अब ये रात को करेंगे। तो यहाँ पे वो बेबी रब वाली मैं बाम ही लगाऊंगी, एक बार ही बाम लगा के देखूंगी, नहीं तो फिर कल मैं ये तेल और हल्दी लगा के देखूंगी। चलो आ गया पप्पू। इसको भी ऐसे मेरे को गोदी में से नहीं उतारो, गोदी में से उतारते तो रोना चालू कर देता है, बदमाश। चलो बैठो इधर दीदी के पास, बैठो ना, मैं दीदी के लिए चाय बिस्किट लेके आऊँ। और बदमाश, अरे बदमाश, गुजी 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 गुजी। छोड़ेगा ही नहीं, नहीं बैठ रहा है, रोना चालू हो गया। तो दीदी को नहीं खिलाऊं पिलाऊं चाय बिस्किट, नहीं खिलाऊं, बिस्किट नहीं खिलाऊं, बदमाश। चलिए ऋतु रेडी हो गई है। ऋतु कहाँ चल रहे हो? मम्मी किधर? दादू दादू के पास। हाँ। चलो सिंगी वठी आई, ये भाॼी वाॼी थोड़ी। सो चलिए अभी जा रहे हैं थोड़ा सा ऐसे मार्केट में चक्कर लगाने के लिए, कहीं पर रुकना करना कुछ नहीं है, सिर्फ हमें ही जाना है, थोड़ा सा घूम के फिर वापस आ जाएंगे गाड़ी में ही।
रितु मजा आई? क्या किया आपने? तो बस यहाँ पे रितु को गई थी मैं थोड़ी सी वो जो राइड करवाने के लिए चटनी वगैरह उसने खाई और वापस से ये ले लिया गुब्बार वाला। इसके पास भर के पड़े हैं, बहुत सारे पड़े हैं, लेकिन फिर भी मैडम जब भी आएगी तब इसको चाहिए ही चाहिए एक नया। ये दोनों बाप बेटे गए थे, एक तो चीजें चाहिए थी ग्रोसरी की शॉप से, तो वो लेने गए थे आगे पैदल पैदल। ओए तो गाइस टाइम हो गया है 7:30, घर पे तो पहुंच चुके हैं। रिद्धि बैठी मामा के यहाँ पर, वो तो आई नहीं मैडम। और यहाँ पे मैं खाना बना कर गई थी, दाल बना कर गई थी, चावल भी बन गए हैं। तो बस अभी थोड़ी देर में खाना वगैरह खाएंगे। सिद्धार्थ तो गाड़ी में ही सो गया, तो अभी उसको सुला दिया है झूले में ही। तो बस थोड़ा सा राशन लेना था, तो ये पैदल पैदल चले गए और मैंने रिद्धि को वो राइड खिलाई। तो बस ये बूंदी वगैरह ख़त्म हो गई थी, वो लेकर आए। मैगी मसाला, मूंग दाल और ये मुखवास लेकर आए। रिद्धि के लिए केक और सब्जी भी लेकर आए। सब्जी में ज़्यादा कुछ नहीं, सिर्फ भिंडी मिर्ची और टमाटर ही लेकर आए, ज़्यादा कुछ नहीं दिया। तो बस अभी चलो खाते हैं थोड़ी देर में खाना वगैरह। A few moments later. सो गाइस टाइम हो गया 9:45, हमारा खाना वगैरह हो गया, बर्तन भी हो गए। सुबह में जो सब्जी बनेगी ग्वार की, तो उसके लिए भी सब हो गई तैयारियाँ। ग्वार साफ़ कर ली, लहसुन भी साफ़ कर लिया, सारी कुछ होगी तैयारी, क्योंकि कल मैडम का फिर स्कूल भी है, तो जल्दी उठना भी है। फिलहाल यहाँ पे कर रही हूँ कपड़े प्रेस। दोनों बच्चे बैठे हैं नीचे दादी के पास, तो आएंगे थोड़ी देर में। फिर 10:30-11 बजे तक दोनों सोएंगे करेंगे। तो तब तक जितने होते हैं, पूरे तो नहीं हो पाएंगे, जितने भी उतना कर लूँ आज काम, बाकी दोनों करने के तो है नहीं। तो बस चलिए अभी आज का व्लॉग यहीं तक। कैसा लगा कमेंट में जरूर बताना, अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना। मिलते हैं अपने नेक्स्ट व्लॉग में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद।